नमो नमः गणपति बाप्पा मोरया. Special guests and also the sponsors and of course our organizer for today's program, Evergreen Beauty Contest 2021, Bollywood Iconic Award 2021, and the list is really very long. He is also the member of many esteemed and prestigious associations. So we welcome Alok Nath ji with a round loud of applause. Kindly, ladies and gentlemen, kindly, Talia. People of Vasai proud once again by winning the coveted crown of Mrs. Asia Continent Queen in the Queen of Asia International Pageant 2021, the largest pageant platform to showcase beauty, talent and culture of Indian married women. Mrs. Veena Almeida was crowned in a glittering function in Mumbai on 3rd of October 2021 by Dr. Kishore Navandar, the Chairman and Managing Director of Blue Millions Group, who recently received Nelson Mandela Nobel Peace Award in the category of Leadership and Business Excellence. Audience and to the great judges. Hello, my name is Supriya Patil. I'm 32 and I'm after 12 I did my naturopathy. Being a sportswoman, I'm a fitness enthusiast and I truly believe in a powerful universe. I have 99 problem in my life, but I'm always spreading a positivity around me. सर्वांना नमस्कार करते. सुप्रभात. माझं नाव वर्षा दिगंबर पाटील. माझं वय महिलांना खूप मोठं हे असतं की आपलं वय लपून ठेवायचं, पण मला याचा खूप अभिमान होत आहे की मी या स्टेजवर या प्लॅटफॉर्मवर उभी आहे जिथे मला हा प्लॅटफॉर्म मिळालाय. त्याबद्दल मी त्यांचे खूप खूप आभारी आहे. खूप आनंद होतोय मला ह्या प्लॅटफॉर्मवर येऊन. माझं वय आहे 44. मी आफ्टर 12th नंतर माझा फॅशन डिझायनिंग डिप्लोमा झालेला आहे. त्यानंतर मी स्वतःच माझं बुटीक ओपन केलेलं आणि त्याच्यात मी 10-12 वर्ष मी माझं स्वतःचे मन लावून स्टिचिंग डिझायनिंग करून कस्टमर्सला माझ्या खूप आनंदी ठेवलं. My education, Master of Library Science. I like sports and my short, small family, my son, my husband, and thank you. Hello, namaskar. Mera naam Preeta hai sir. Main Vasai se hoon aur Punjab se maine graduation ki hai. Aur jab main 58 se hi Mumbai mein, तो उसके बाद फिर वहां जाना हुआ ही नहीं. मेरे दो बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा. मुझे जो आज पहचान मिली है वसई में, नवरात्रि माता जी के भजन करते हुए, माता जी की स्तुति करते हुए, वसई वालों ने मुझे बहुत प्यार दिया है. 1987 से मैं वसई में हूं, पहले जोबर थी, और सबका प्यार मुझे मिला.
और उम्र बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन बताना तो पड़ेगा. आई एम 67 और गुड आफ्टरनून जजेस एंड माय सेल्फ प्रतिभा पांडे एंड आई एम फ्रॉम वसई. आई हैव डन MBA एंड आई एम हाउसवाइफ. मेरे दो बच्चे हैं, एक 5 साल का और एक साल का जस्ट. माय हॉबी इज डांसिंग, कुकिंग, सिंगिंग, टॉकिंग, एवरीथिंग. जो भी जितना भी एंटरटेनमेंट हो मेरी लाइफ में, आई लव टू डू दैट. थैंक यू सर. थैंक यू. गुड आफ्टरनून जजेस एंड ऑडियंस. आई एम स्नेहा सुमन. आई एम न्यूट्रिशन एंड मेकअप आर्टिस्ट एंड आई ग्रो समटाइम एंड आई हैव अचीव माय हैप्पीनेस. थैंक यू. नमस्कार, माझं नाव हेमाराणी बोरसे. माझं वय आहे 47 वर्ष. मी शिक्षिका आहे. दादरमध्ये मी रक्तशाळेला शिकवते. माझ्या घरी आम्ही चौरस आमचं घर आहे. म्हणजे माझ्या दोन कन्या आहेत, एक आहे 12वीला आणि एक आहे 7वीला. आणि माझे मिस्टर डॉक्टर आहे. मी रोज व्यायाम करते शरीरसृष्टीसाठी. एक 4 मिनिटांमध्ये मी 20 योगा सूर्यनमस्कार करते. तसेच मी रोज व्यायाम करते आणि प्राणायाम सुद्धा करते. हे मला आवडतं म्हणून मी करते. तसेच मला डान्स करायला सुद्धा आवडतं. आणि आता इथे का आलीये तर माझा छंद. इतक्या वर्ष मी फक्त घर शाळा यांच्यावर होती. आता फक्त मला की माझ्या मध्ये काय गुण आहेत आणि मी काय करू शकते स्वतःला प्रूव्ह करण्याचा प्रयत्न करतो. धन्यवाद. गुड आफ्टरनून एव्हरीवन. गुड आफ्टरनून माय डियर जजेस. Myself Netra Kai. I am from Nalasopara East and professionally I am a teacher. I have a beautiful family with 2 daughters. I love to dance, I love to act, and basically I believe in learning. So here I am today, that is a part of that. Good afternoon everyone. First of all, a very great thank you to our honorable judges and our organizing team who had given us a platform and given us an opportunity to introduce ourselves as a beauty and our talent. My name is Chanchal Upadhyay. I am 42 years old and my hobbies are dancing, singing, and making friends, chatting with friends. Good afternoon judges and good afternoon everyone. My name is Monica Khanna. मैं working woman हूँ. एक अच्छे गले architect में job करती हूँ. I have 2 kids. दोनों भी job करते हैं. I have completed my 29 years married life. And my hobbies, I want to happier myself. That's it. It's the biggest hobby for me. Because you know, life is a zigzag. So I want to happy myself. That's why I am taking part in this contest. Thank you so much. Very good afternoon to the judges, dear participants, my friends and sponsors. I am Dr. Ila Vagila. I am 34 years old and I am a physiotherapist by profession. I have a very lovely, sweet family. I have been always known for my spontaneity. Because I belong to a very middle class family, my family always wanted somebody in a family to be a doctor. So till now my achievement is I have completed my family's achievement, what they wanted, their goal is completed. बोलूंगी. मेरा नाम गिनती मनीष जोशी है. मैं राजस्थान से पली पर यहाँ पर फूली हूँ.
यहाँ महाराष्ट्र ने मुझे अपनाया है, यहाँ महाराष्ट्र मेरी कर्म भूमि बना है, यहाँ महाराष्ट्र ने मुझे बहुत कुछ दिया है जो कि मैं अपने शब्दों में भी नहीं बयां कर सकती। जब भी महाराष्ट्र दिवस होता है और हमारे स्कूल में झंडारोहण के टाइम पर जो भी है बाहर के उनको बुला के बोला जाता है कि आपको ये कैसा लगा, तो मेरे एक ही जवाब होता है, कर्म भूमि को सदा सलाम। और मेरा पूरा नाम दीप्ति मनीष जोशी है और मेरे हस्बैंड मैनेजर हैं बजाज आलियांस में। एक प्यारी सी फैमिली है हमारे जिसमें फादर इन लॉ, मदर इन लॉ और बेटा और मेरे हस्बैंड और मैं हैं। मैं टीचर हूँ बाय प्रोफेशन, एमए बीएड हूँ, पर अब एक इच्छा है कि मैं नेट सेट क्लियर करूँ, चाहे मरने से पहले करूँ पर करूँगी जरूर। गुड आफ्टरनून, माय नेम इज रेणुका सुवर्णा, आई बीन बोर्न एंड ब्रॉट अप इन मुंबई। आई एम एक्स लॉरियल स्किन प्रोफेशनल एज अ स्किन ट्रेनर। The last after my marriage, I take a break in and I'm doing the social work from last 12-13 years. I'm working with Palghar Police Mahila Dakshata Committee. I'm working with Mahila Ayog Samiti with Mahila Bal Kalyan in Vasai and Palghar Jula. That was truly amazing. A big round of applause for all the lovely, beautiful contestants. Oh,
सौंदर्याबद्दल तुमची कल्पना काय आहे? सौंदर्य हे व्हायला असणं गरजेचं आहे, कारण त्याने कॉन्फिडन्स लेवल आपला वाढतो आणि आपण इज्जतीने या जीवनामध्ये पुसारपार करू शकतो. स्त्री आणि पुरुष ही समानता तुम्ही मानता का? येस, ऑफकोर्स मिजी. स्त्री आणि पुरुष एकत्रच चालणं गरजेचं आहे, कारण एक दुसऱ्याशिवाय आपण अपूर्ण आहोत. दोघांनी एकमेकांना सपोर्ट केला पाहिजे. ऑफकोर्स दोघांनी एकमेकांना सपोर्टही करायला हवं आणि एक दुसऱ्यांच्या चुकांमध्ये एक दुसऱ्यांबरोबर मिळून पुढे जाणं गरजेचं आहे. सुखी जीवनाचं रहस्य काय? सुखी जीवनाचं रहस्य जे आपली जशी परिस्थिती आहे त्याला एक्सेप्ट करून ते आनंदाने जगून पुढे जाण्यामध्ये सुखी जीवनाचं रहस्य. व्हेरी गुड, थँक्यू. फैशन ये आपके लाइफ में कितना महत्व रखता है या नहीं रखता? रखता है तो क्यों, नहीं रखता है तो क्यों? मला असं वाटतं की फैशन ही खूप गरजेची आणि काळाची गरज आहे, कारण की जर का तुम्ही दिसणारच छान नाही तर तुमच्यामध्ये तो कॉन्फिडन्स नसणार आहे आणि तुमचा कॉन्फिडन्स चांगला नसणार आहे तर तुमचं जे पुढचं काम होणार आहे ते सुद्धा चांगलं होत नाही. तर आपला लुक खूप जास्त मॅटर करतो आपल्या वर्कमध्ये. तुमच्या हिशोबाने आज तुम्ही जे पण वेअर केले दोन अटायर, हा ते इट इज परफेक्ट? हा नक्कीच. आणि जर म्हणजे तुम्हाला असं वाटतं की मी कुठे लॅक करते, तुम्हाला असं वाटतंय जर असं काही गोष्टी आहेत का? लॅक म्हणजे हे मी करायला पाहिजे होतं असं काहीतरी तुमचा असं विचार येतोय? नाही, बिलकुल नाही. मी जे काही आउटफिट म्हणजे वापरले तास ते डेफिनेटली मी विचार करूनच घातले असणार, त्याच्यामुळे मी सॅटिस्फाईड आहे. थँक्यू. थँक्यू सो मच. सो मैं ये आपसे जानना चाहूंगी कि आज जो भी ये कॉन्टेस्ट हो रहा है आप अपने आप को कितना मार्क्स देंगे? वन अकॉर्डिंग टू टेन आउट ऑफ बट यू थिंक लाइक यू डिजर्व 10, राइट? एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ ब्यूटी फॉर यू? अपने आप को सुंदर देखना ताकि दूसरों की नजरों से. ओके, यू फील योर सेल्फ? ओके, आई एम हैप्पी देन ऑफकोर्स. Yes. मुझे अपने आपको देख के अच्छा लगता है तो लोगों को भी मुझे देख के आपको अच्छा लगेगा. एब्सोल्युटली. थैंक यू. आपको क्या लगता है कि स्त्री की परिभाषा क्या है, मतलब स्त्री मतलब क्या? स्त्री मीन्स सम्मान, गौरव, और स्त्री है तो सब कुछ है. एक्चुअली मैं बहुत नर्वस हूँ तो मेरा पहला ये है तो मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या बोलूं, बट स्त्री मुझे लगता है सब कुछ है. अगर स्त्री नहीं तो कुछ भी नहीं. स्त्री को अपनी मतलब अपना सम्मान बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? सम्मान बढ़ाने के लिए खुद को मतलब हर चीज में इम्प्रूव करो, मतलब अगर नहीं है कुछ भी तो भी. बाकी कुछ नहीं. थैंक यू. थैंक यू. इथपर्यंत यायला काय चॅलेंजेस तुम्ही घेतलेत आणि ते कसं तुम्ही ओव्हरकम केलेत लाईक हा प्लॅटफॉर्म वरती यायला? इथपर्यंत येण्यासाठी अगदी मराठीत सांगते, इथपर्यंत येण्यासाठी शेवटपर्यंत माझा म्हणजे मी तयार नव्हते. शेवटपर्यंत जेव्हा माझे मिस्टर मला म्हणाले की तू जा तू करू शकतेस, म्हणजे त्यांनी मला जो कॉन्फिडन्स दाखवला की हो फॅमिलीचा आपल्यावर फॅमिली आपल्यावर भरोसा ठेवते हे खूप गरजेचं आहे.
आणि त्यांनी जो मला पाठिंबा दिला त्यामुळे मी इथे येऊ शकले. अगदी शेवटच्या क्षणाला मी काल इथे आले आणि त्यामुळेच मी आज इथे उभी आहे. तुमच्या घरामध्ये जर सपोर्ट केला नाही तरी तुम्ही ते काम जर योग्य असेल तर ते करायला हवं का? काय वाटतं तुम्हाला? इट्स ओके. मी प्रश्न बदलते की समाजाने जर आपल्याला सपोर्ट केला नाही तरी सुद्धा आपल्याला आवडलेली गोष्ट आपण करायला हवी का? हो, नक्कीच करायला हवी. आपल्या पाप पुण्यानुसार आपल्याला दिसतो किंवा दिसत नाही. ओके, सो वी मे गिव्ह टाइम टू कंटेस्टंट नंबर 7. आय रिक्वेस्ट कंटेस्टंट. हाय, व्हॉट आर युअर स्ट्रेंथ अँड वीकनेसेस? माय स्ट्रेंथ इज माय फॅमिली अँड माय वीकनेस इज ऑल्सो माय फॅमिली. हाउ कम? बिकॉज मेरे को जो पावर, मेरे को जो शक्ति मिलती है अपनी फैमिली को देख के मिलती है. उन्हीं के साथ मुझे राज मेरा 24 आवर्स सिर्फ माई फैमिली ऑनली है. सो दैट्स ऑनली, मतलब एक ही मेरा मेन जो एम भी है, मेरी ही फैमिली है. मैं अपने बच्चों को मतलब बेस्ट मदर बनना चाहती हूँ. तो मेरा जो भी है, मेरा एफर्ट जो भी है, मैं पूरी फैमिली में देती हूँ. आई एम हाउस वाइफ, सो मेरे को इतना नहीं आता है कि हाउ टू बिहेव, हाउ टू वर्क, आई डोंट नो एनीथिंग, बिकॉज मैं पूरा मेरा लाइफ ही माय फैमिली. बट थैंक यू. थैंक यू. हाय, व्हाट यू डूइंग फॉर से, व्हाट यू से, क्या करती हैं आप? मास्टर ऑफ लाइब्रेरी साइंस मैंने ग्रेजुएशन किया है और मैं एथलेट्स हूँ. अभी तो मैं एथलेट्स हूँ. तो आने वाले 5 सालों के बाद आप अपने आपको कहाँ पाना चाहेंगी, क्या करना चाहेंगी, आप कहाँ देखती हैं आप आज से लेके 5 साल के बाद आप क्या सोचती हैं, आप क्या हो सकती? बहुत हैप्पीनेस फील करूँ लाइफ में, हैप्पी फील करना चाहती है. एनी अदर एम्बिशन? फैमिली के लिए. और इसमें जीत जाती है और आपको वेब सीरीज में मिलेगा काम करने का, तो मुझे बहुत सारी खुशी होगी. तो फिर आप अपने एक्टिंग करियर को परस्यू करेंगे? हाँ. और एथलीट्स वो भी? ओके, ठीक है. आपके फेवरेट चीजों को फुलफिल करने के लिए आप क्या करोगी? फेवरेट चीजों को फुलफिल करने के लिए मैं स्ट्रगल करूंगी और उस स्ट्रगल के साथ साथ अपनी सारी चीजों को कंप्लीट करते हुए उस चीज को पॉसिबल. आज का इवेंट भी आपके लिए फेवरेट ही था, तो फिर आपने भी इसके लिए क्या किया? जरूर मैम, मैंने भी इसके लिए अपने आप को सबसे पहले तैयार किया, क्योंकि मैं इतनी कॉन्फिडेंट नहीं थी कि मैं कभी, मैंने स्टेज परफॉर्मेंस कभी कुछ भी नहीं किया है, तो मैं सोच रही थी मैं कर पाऊंगी नहीं कर पाऊंगी. बट मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे ने बोला कि नो मम्मी, यू गो एंड रॉक द स्टेज. थैंक यू. नमस्कार. शायद ये बेस्ट रहेगा आपको पूछने के लिए कि हेल्थ, वेल्थ और फैमिली, इसको अगर आपको रैंक देना है तो आपके अभी तक के लाइफ जर्नी के हिसाब से आप क्या रैंक देंगे और क्यों? फैमिली फर्स्ट, हेल्थ देन मनी. फैमिली के बिना पैसे की भी कोई अहमियत नहीं, और अगर आपकी हेल्थ नहीं है, चाहे कितने भी पैसे आपके पास हों, आप अपना इलाज नहीं कर सकते. थैंक यू सो मच. गुड आफ्टरनून. आपके घर में कौन कौन है आपके अलावा?
मेरे घर में मेरे अलावा मेरे हस्बैंड है, माय फाइव इयर सन, माय डॉटर इन लॉ एंड माय मदर इन लॉ एंड माय अंकल्स. सो अकॉर्डिंग टू यू दे आर वेरी इंपॉर्टेंट टू यू, राइट? ऑब्वियसली. तो अगर वो आज मना करते तो आप आज पार्टिसिपेट करती? ओके, द क्वेश्चन एग्जैक्टली गोज टू मी. दे डिड नॉट अलाउ मी. ओके, द फर्स्ट थिंग इज दे डोंट नो दैट आई एम हियर. यू ऑलवेज सेइंग दैट बिकॉज आई एम प्रोफेशनल, तो मैं ज्यादातर के काम के लिए बाहर निकल जाती हूँ 2-3 घंटे के लिए. एंड इट्स अ वेरी गुड थिंग दैट इट वॉज ऑन वीकेंड्स. मेरे हस्बैंड यूजली बिजनेस मैन है तो वो बाहर ही रहते हैं. तो हुआ ये कि वो सैटरडे संडे घर पे थे, तो आई जस्ट सेड कि अभी अक्सर तो मैं बच्चों को देख लिया करती हूँ, फैमिली भी देख लिया करती हूँ, तो कैन आई गो आउट फॉर लाइक फ्यू आवर्स? सो ही वाज लाइक कि क्या काम है? अच्छा ऐसे ही, मतलब लाइक सी यू यूजुअली हैव योर मी टाइम, तो कैन आई गो, आई हैव सम वर्क. सो ही थॉट कि अच्छा ठीक है, इसका कुछ वेबिनार वर्कशॉप कुछ रहेगा. सो ही वाज लाइक काम, ओके गो. आई सेड फाइन. सो आई जस्ट लेफ्ट, आई जस्ट लेफ्ट इन द मॉर्निंग एंड नाउ ही इज इन द पब्लिशिंग पेपर. So it's fine. They never mind. They always they are like कि ठीक है तुम कर लो, तुम्हें जो करना है. But see to it that you are not harming your reputation and our family reputation. But they don't know that you are here. That's fine. My mother-in-law is very good. Okay, so you can fulfill your dream without their permission or anything. See, ऐसा नहीं है कि without their permission. ऐसा है कि हमारा जो family है वो थोड़ा outward है. So they are like कि कर लो जो करना है. बट फैमिली का ध्यान तुम रख लो. सो आई वोक अप अर्ली इन द मॉर्निंग, आई डिड माई होल हाउस होल्ड वर्क, आई डू इट माई सेल्फ बिकॉज आई रियली आई लव माई होम वेरी मच. तो घर पे उठ के सारा काम किया और हुआ ये कि 8 बजे मेरी आंख लग गई. सो भी मैं उठी 10:30 बजे, मैसेज देखा 10:30 बजे आपको यहाँ पे आना है. तो आई टेक्स्ट सर के सर मैं तो आ नहीं रही हूँ बिकॉज आई फॉरगॉट द टाइम. एंड देन अनफॉर्चुनेट कि चलना जाके देख के आ जाए, अगर वो क्या ठीक है नहीं तो वापस आ जाएंगे. एंड आई केम एंड आई ड्रेस्ड अप एंड दिस एवरीथिंग वाज अनफॉर्चुनेट. आई हैड नेवर प्लान माय सेल्फ. ये ऐसा था कि कुछ पहले पहले की चीजें थी जो करनी थी हो गई. आई एम वेरी हैप्पी टू हियर दैट यू कैन मैनेज एवरीथिंग. यस, देन यू कैन परस्यू कर लो. यस, ओके, थैंक यू. थैंक यू सो मच. रेडी? नमस्ते. ऐसा कहा जाता है कि फिजिकल ब्यूटी फेड्स विद द पैसेज ऑफ टाइम. आपको क्या लगता है फिर भी हमें ये सुंदरता है उसको संभालना चाहिए? फिजिकल ब्यूटी समय के साथ फेड होती है और इसको संभालना, हाँ, फिजिकल ब्यूटी समय के साथ फेड होती है ये एकदम सही है, क्योंकि चेंज परिवर्तन संसार का नियम है. ठीक है, तो इस परिवर्तन को देखते हुए हम अपने में कुछ बदलाव कर सकते हैं और वही बदलाव ब्यूटी है. आपकी सौंदर्य की परिभाषा क्या है? सौंदर्य राधा कृष्ण का प्यार सौंदर्य है, शिव पार्वती का अर्धनारेश्वर सौंदर्य है. सौंदर्य किसी इंसान को कुछ देने में है. सौंदर्य की कोई परिभाषा नहीं है मैडम, ये समझी और फील की जाती है. थैंक यू. व्हाट इज योर फियर and how you overcome that? I think so, in life I never feel that we should have fear, and if you have also, I trust in my God, just take his name and move. So I always have confidence. So when we think that we are confident, fear never comes into your eyes. That's my confidence. Thank you. Thank you so much. And I guess, take your seats. Special guest, a very famous director, a well-known director who has directed many web series and who is going to direct the web series that Devendra sir is going to produce. And I would like to call on stage Mr. Atul Gupta sir to please come forward and speak few words regarding today's event. है आज के जो second runner up है, उनका नाम हरीश सर announce करेंगे. So be ready contestants. सब लोग तैयार हैं? ओके, और जब नाम अनाउंस हो तो विनर को रैंप वॉक करके अपना प्राइज देना है. ठीक है, थोड़ी एक्साइटिंग बढ़ाने की जरूरत है या बस हो गए? नहीं नहीं, एक्साइटमेंट बढ़ाना है. सो ये विनर तीन लोग होंगे तो भी आप ऐसा बिल्कुल मत समझिएगा कि आप तीन ही लोग, ये तीन ही लोग विनर है. आप सब लोग विनर है.
हर कॉन्टेस्टेंट इसमें विनर है क्योंकि आपने पार्टिसिपेट किया है और आपने जो आपकी काबिलियत है वो मैक्सिमम स्टेज पे दिखाने की कोशिश की, तो आप हर एक जन विनर है। तो इसमें बिल्कुल भी नाराजगी मत रखिएगा और नेक्स्ट कॉम्पिटिशन में फिर से यही हौसले से पार्टिसिपेट होना। ऑल द बेस्ट फॉर ऑल ऑफ यू। सो सेकेंड रनर अप इज एनी गेसेस? एनी गेसेस? मराठी बोल गई आई थिंक। रीता इसा। वाओ, कांग्रेचुलेशंस रीता इसा। सेकेंड रनर अप। ओह माय गॉड, दैट्स ग्रेट। कांग्रेचुलेशंस मैडम। सच एन ऑनर टू हैव यू मैम एंड यू आर एन इंस्पिरेशन टू सो मेनी ऑफ अस। बहुत ही अच्छा लग रहा है। सोचा नहीं था कि इस उम्र में आकर के भी यहाँ मैं खड़ी रहूंगी आप लोगों के साथ। इट्स रियली वेरी एक्साइटेड। थैंक यू सो मच। वंडरफुल, कांग्रेचुलेशंस मैम। थैंक यू सो मच। अ गिफ्ट वाउचर एंड अ स्पेशल गिफ्ट टू यू फॉर ऑल योर एफर्ट्स एंड हार्ड वर्क दैट यू हैव टेकन फॉर टुडेज प्रोग्राम। जोरदार तालियां मैम के लिए। थैंक यू फॉर इंस्पायरिंग अस एंड कंटिन्यू द गुड वर्क दैट यू आर डूइंग। ओह यस, और ऑफ कोर्स वर्षा पाटिल। वर्षा पाटिल, क्या बात है, क्या बात है। वर्षा, फॉर दिस वंडरफुल अचीवमेंट। थैंक यू सो मच। आई एम सो एक्साइटेड कि मैं ये मुकाम तक पहुंचू। ये मेरी बहुत बहुत बड़ी हिम्मत थी मुझे कि मुझे आना है, मुझे जीतना है, और वो सक्सेस हो गया। तो मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। थैंक यू। वाउचर फ्रॉम केतेश्वर ट्रैक्टर, वाउचर फ्रॉम केरलिया आर्य वैद्य, गिफ्ट फ्रॉम केतेश्वर ट्रैक्टर एंड अ स्पेशल गिफ्ट फ्रॉम पाटिल कवर ज्वेलर्स। Congratulations Varsha ma'am for this beautiful achievement. आप लोग भी बताओ कौन हो सकता है था फर्स्ट वन द विनर? आप बताओ कौन होना चाहिए? गेस कीजिए पार्टिसिपेंट्स, आप लोग ही बताइए कौन हो सकता है विनर। चलिए देखते हैं, आप में से कोई गेस तो करो एक बार। पानी निकला अच्छा, क्या बात है, ग्रेट।
ग्रेट ग्रेट. सो दीप्ति जोशी. सेफ न्यूज लाइव पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर्क करें.